قوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أبدي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين لائق عزت عزت و احترام میرے انتہائی محتشم مکرم سامعین کرام اج دی انتہائی خوبصورت پروقار بابرکت تقریب حضور سیدی و سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام آپ دا ذکر خیر آپ دے جملہ خانوادہ دا ذکر خیر ذکر اقدس معطر منور سجان واسطے سنن سنان واسطے انعقاد پذیر ہے اللہ تبارک و تعالی جملہ و شاخان مصطفیٰ جڑے دور و نزدیک تو تشریف لے آئے نے سب دی حاضری اپنی بارگاہ اقدس دے اندر مقبول فرمائے کثیر تعداد دے اندر علماء کرام سنا خانہ نے مصطفیٰ جلوہ گر نے اللہ تبارک و تعالی جملہ علماء کرام دی دین متین دے حوالے نال مسائی جمیلہ اپنی بارگاہ اقدس دے اندر مقبول فرمائے برادر محترم جناب مہر لیاقت علی سپرا صاحب جناب مار شعیب اختر سپرا صاحب آپ نے اور آپ دے جملہ محترم ساتھیوں نے اس محفل پاک نو انعقاد کیتا اور اس محفل پاک دا شہداء کربلا دے ذکر دے نال نال خصوصیت نال مرحوم مغفور مہر دوست محمد سپرا آپ دے عیسیٰ علیہ ثواب نال وی ہے اللہ تبارک و تعالی مرحوم دے درجات بلند فرمائے انہاں دی قبر نو روشن فرمائے جنت الفردوس دے اندر مقام اعلی نصیب فرمائے آپ احباب کافی وقت تو تشریف فرما ہو اور پاک امام دا اور پاک امام دے جملہ پیاریاں دا ذکر مبارک آپ سماعت فرما رہے ہو میں بھی جناب دی خدمت دے اندر کربلا دے حوالے نال شہداء کربلا دے حوالے نال ہی چند معروضات پیش کراں گا لیکن حضرات عرض ہے کہ خواباں دا کربلا ہو رہے تے کتاباں دا کربلا ہو رہے تسی جنہ ہستیاں دا دامن اپنے ہتھاں وچ پکڑے ہویا نے انہوں کو پوچھو کہ کربلا ہے کیا کربلا داستان ہے صبر و استقامت دی کربلا داستان ہے جرت و شجاعت دی اور کربلا داستان ہے عصمت و عفت دی میں جناب دی خدمت دے اندر عرض کرنا کہ اج دا ایک عام آدمی جڑا دین واسطے کھلو جائے وہ کسے اگے ترلا نہیں پاندا وہ اپنی جان دی بھیک نہیں منگدا تے علی دا دروازہ تے وہ ہے جس دروازے تو ہمت تے شجاعت دی خیر منگنی پیندی اس تو علاوہ کیڑا بو ہے سناواں گا تھانوں میں کربلا ہی باہر نہیں جاندا بالکل ایک انچ بھی میں باہر نہیں جاواں گا کیونکہ اسی انہاں لوکاں تو ہی شاکیاں نہ لاواں جنہاں لوکاں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے جملہ پیاریاں نال ایسا ویر پایا کہ انہاں دا نام کدی زبان تے لیانا گوارا نہ کیتا تے اسی انہاں لوکاں تو بھی سچی بات شاکیاں کہ دن 10 محرم الحرام دا ہوندا ہے
और शहदाए करबला का जिक्र कम हो, सरकार के दूजे प्यारियां का जिक्र ज्यादा हो। क्यों? जदों दिहाड़ करबला वाले ये महीना करबला वाले तो असी अलहम्दुलिल्लाह सारियां दा दामन अपने हत्थां च रखने आ। अल्लाह ने सानू सरकारे दो आलम सलातो सलाम दे जुमला गुलाम, चाहे वह सिद्दीक होवन, फारूक होवन, उस्मान होवन, हैदर मुश्किल कुशा होवन, सारियां दी गुलामी अता फरमाई। तो हज़रात ग्रामी कादर इब्तदा ने चंद चीज़ा मैं अर्ज करना चाहना, ज़हन हाज़र रखना, अगे पूरी गुफ्तगू मैं थोड़े ज़ौक के मुताबिक करांगा, लेकिन यह ऐरा पक्का ना बजे तो अगे फिर जनाब नूं समझ नहीं आएगी। इस गल के अंदर कोई शक नहीं कि जिहड़ा ज़ुल्म इंसानी तसव्वुर च आ सकता है वह ज़ुल्म कूफियां ते यजीदियां ने मेरे इमाम ते और इमाम दे दीगर खानवादे ते कीता। ज्यादा तो ज्यादा इंसान दूजे इंसान ते ज़ुल्म की कर सकता है? जानो ही मार सकता है, जान तो मार सकता है, बंदा इस तो अगे की कर सकता है? लेकिन उन्होंने इत्थे भी इक्तफा नहीं किया, बल्कि आप दे सरपुरी दा लाशियां नूं घोड़िया दी टापा नाल पामाल कराते रहे। वह पाक इब्ने अली जिदे बदन नूं रसूलुल्लाह सुंघदे हुंदे सन, चुमना होर गल है, सुंघना होर गल, सुंघते होंगे सन सरकार, बोसे देंदे होंगे सन, जिन्हां दे शिकम मुबारक थे बचपन के अंदर, इस तरह हलकूम मुबारक थे मेरे सरकार बोसे देंदे होंगे सन। और सैयदा ज़हरा अर्ज़ कर दिया सन, अब्बा जान इतनी मुहब्बत मैं भी नहीं कर दी जितनी जनाब फरमाते हो। उस हुसैन इब्ने अली दे सरे अकदस नूं घोड़ियां दीआं टापां नाल पामाल करा देना, ये जुल्म दी हद है। उस जुल्म दी हद भी कोई नहीं हुई, लेकिन असां लखां वारी कुर्बान आले बैत अतहार दे हौसले कोल, आप दे सबर कोलों। मुसलमानों बाप बीमार पिया होवे ना ते बच्ची उहदी बीमारी नहीं तक सकदी, उहनूं बीमार तक के भी मुस्तरिब हो जांदी है। इत्थे अखां दे सामने लाशे पए ने फिर भी वह सबर इस्तकामत दे पैकर बण के बैठे, यही फर्क है ना। ओ खावे ते मैं भी रोवां ते तुसी भी रोवो, ते ओ खावे ते ओ भी रोवण ते फिर फर्क, फिर फर्क तो कोई ना होया। मतलब है सानू कोई घेर लवे ते सानू जानो मारे, असी मिन्नत तरला करिए ते चलो असी तां ही आ कुछ, ते जिन्हां दे दर तो जरूरत दी खैर वंडींदी पई होवे, जिन्हां दी चादर तहीर दा सदका असा अपनियां धीआं भैणां बेटियां दी इज्जत मंगदे पए होईए, उन्हां दी शान की होएगी, उन्हां दा मकाम की होएगा। रही गल हज़रात जिथे सच इतना वड्डा सूरज होवे कि झूठ दे चिरागां दी उन्हां दे सामने औकात ही कोई ना होवे, उत्थे कोई झूठ दा सहारा लैण दी लोड़ है? मौलाना मुश्ताक सुल्तानी साहब खिताब पे फरमांदे सन, ते अल्लामा ज़ियाउल्लाह कादरी सियालकोटी रहमतुल्लाह तआला अलैह, बहुत बड़े आलिम गुजरे ने साडे, वो तशरीफ फरमा सन, ते मुश्ताक सुल्तानी साहब ने गल करदिया करदिया फरमाया कि वलीद उस वेले मदीने का गवर्नर, जिस वेले यजीद ने बैत का पैगाम भेजे से, उसने मेरे इमाम नु गवर्नर हाउस के अंदर बुलाया, महल के अंदर बुलाया, हजरत अलामा ज़ियाउल्लाह कादरी रहमतुल्लाह तआला इतना रोए के रोंदिया रोंदिया बेहोश हो गए। लोग हैरान होए कि भला एक गल असा भी सुनीए, तुसा भी सुनीए, सानू रोना ही नहीं आया, तो तुसी रो रो बेहोश हो गए। आपने फरमाया कभी नौकरा भी मालिका नु सदे आया, कदी नौकर भी मालिका नूं तलब करदे ने, वलीद नौकर होवे ते हुसैन मालिक होवे ते तलब पिया करदा होवे, बुलांदा पिया होवे, इस तो वड्डी रोवण वाली होर केड़ी गल, समझ आई है? तो इस सच अगे केड़े झूठ दा चराग जल सकदा है? इस वास्ते हज़रात ग्रामी कदर करबला वो सुनना कि जिस करबला दे अंदर सैयदा ज़ैनब अपने पर्दे दी इस्तकामत नाल खलोती होवे, अज़ीमत दा पैकर बन के खलोती होवे। करबला वो सुनना जिस दे विच इब्ने अली तुहानूं चट्टान ते लोहे तों वी ज़्यादा पक्का नज़र अपना खुसूसी और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मैनू भी इल्मी घराना अता किया, मैं भी एक इल्मी घराने के अंदर पैदा होया और देख लिया कि करबला का हक कितना वड्डा हक है, करबला का सच कितना वड्डा सच है। तुसी ज़ौक च बैठे हो, मैं अपनी नौकरी का आगाज करना, मैं आयत पढ़िए, वला नबलुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल जुअइ वनक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात। फरमाया आजमांदा होना वा, कदी भुख दे के, कदी खौफ दे के, कदी जान का नुकसान, कदी माल का नुकसान, वस्समरात फलों का नुकसान, ते फलों तो मुराद है खाने वाले फल नहीं, ये बेटे ये बेटियां। फरमाया ये दे के वापस ले लैंदा होना वा, मेरे मालिक इतने जे इम्तिहान लैना है, ते फिर उन्हां चो कामयाब होने वाला कौन है? फरमाया वबशिर सबिरीन
सबर करने वाले वास्ते खुशखबरी है। कौन लोग الذين اذا اصابتهم مصيبه جناب اللہ دی طرف درد آیا آزمائش آئی ابتلاء آئی انہوں نے غریباں چاک نہیں کیتا سر دے اندر خاک نہ پائی اللہ دی شکایت نہ کیتی بلکہ عرض کیتی انا للہ و انا الیہ راجعون مالک تیرا مال سی تیرے والے پاسے پلٹ کے چلا گیا جتنے بیٹھے ہو تھوڑے نہیں بیٹھے ہو بہت بیٹھے ہو کسے نو بھوک آئی جناب اللہ تے خوف دا جناب اللہ نے یہ آزمائش نہیں عطا فرمائی کسے نو پتر نہ دتے تے مال دے دیتا یعنی ایک درد دیتا یا دو دیتے سارے اکٹھے نہیں دیتے ایک کربلا دے اندر حسین نو رب کائنات نے سارے درد اکٹھے عطا فرما چھوڑے اس واسطے حسین ورگا امتحان چ گزرن والا بھی کوئی نہیں تے حسین جیا صابر تے شاکر بھی کائنات دے اندر کوئی نہیں آؤ فاطمہ دے لخت جگر دا مولا علی مشکل کشا دے نور چشم دا ذکر میں تھوڑی خدمت دے اندر عرض کرنا تے سچی سچا ذکر اور تھانوں پتہ لگے گا کہ واقعی کربلا والے دی گل ہوندی پئی ہے ذرا ذوق نال بولو سبحان اللہ रब्बे कायनात ने कलामे अजीज के अंदर इरशाद फरमाया वाला नबलुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल जूई व नक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसि वत समरात व बशरिस साबिरीन अल्लजीना इजा असाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन मालिक मौला ने फरमाया आजमांदा होना वा अपने प्यारियां नूं कदी माल दा नुकसान दे के कदी जान दा नुकसान दे के कदी भुख दे के कदी खौफ दे के कदी जनाबे आला फलां दा यानी पुत्रां दा ते धीआं दा दर्द दे के ऐ मेरे मालिक मौला सानू दर्द दे के सानू मकाम देण वाले सानू रोजी दे के साडे कोलों इम्तिहान लैण वाले मेरे मालिक मौला तेरे इम्तिहाना चो कौण कामयाब होया फरमाया हाड़ा पाण वाला नहीं अपना घरे बाण चाक करन वाला नहीं अपने सिर दे अंदर मिट्टी पाण वाला नहीं फरमाया वबशर साबिरीन ए सबर करन वाला इस्तकामत दा पैकर बनन वाला फरमाया ओ मेरे इम्तिहान चो कामयाब होया मेरे सरकार दे उलाम पहले पहले थोड़ा तारुफ करा देवा मैं मुश्किल कुशा दे शहजादे दा मैं खैबर शिकन दे पुत्र दा जनाब आला इमाम मौला हुसैन पाक दा मेरे सरकार दे उलाम गौर फरमाओ वफद नजरान मेरे सरकार दी बारगाह दे अंदर आया यानी ईसाई आलम मेरे आका कोलो आए साडे पैगंबर ईसा दे बारे थोड़ा दीन की कहन लाए अल्लाह दे नबी ने जनाब आला दलाइल दिते थानू पता है जदों अखां ते तासुब दी पट्टी बंद जाए जदों दिलां ते मेरा अल्लाह मोहर ला देवे फिर हक समझ नहीं आंदा हुंदा हक तां ही समझ आंदा हुंदा है जे अखां भी खुलियां होण जे दिलां ते भी मुस्तफा दी मुहब्बत दा पैरा होवे मेरे सरकार दे नौकरो आका ने हक सुनाया उहनां दे पल्ले ना पिया मेरे रब्बे कायनात नूं जलाल आया फरमाया मेरे सोहणे नबी इहनां नूं दावत ते मुबाहला देवो इहनां नूं आखो तुसीं अपने बच्चे लैके आओ मैं अपने बच्चे लैके आवां तुसा अपनिया बेटियां लैके आओ मैं अपनी शहजादी लैके आना आओ मुबाहला करने आ एक दूजे दे हक दे अंदर बद्दुआ करने आ आका जांदे पए ने मेरे सरकार ने अपनी गोदी दे अंदर छोटे जे हुसैन पाक नूं उठाया है अपने सज्जे हाथ दी उंगली मेरे सरकार ने इमाम हसन नूं पकड़ाई जरा गौर करना मुसलमानो आका फरमांदे ने अली मेरे पिछे फातिमा चलेगी ते फातिमा दे पिछे तू चले अगो भी बाबुल इल्म है मौला मुश्किल कुशा उम्मत जनाब आला इस्लाह वास्ते एक सवाल कायम किया मेरे सरकार अर्रिजाल कवामून अला निसा अल्लाह ने मर्द नु औरत दे उत्ते कवी बनाया आका अगे मैं चलना पीछे फातिमा चले आका मैं जौजा ते जौजा ने मैं खावांदा ते बीवी है मेरे सरकार अगे मैनू चलना चाहिदा है मेरे सरकार फरमांदे ने मेरी हिकमत नु समझ मैं चाहना जिथे मेरा पैर लगे उत्थे मेरी फातिमा दा पैर लगे जिथे फातिमा दा पैर लगे उत्थे तेरा पैर लगे ताके आसमान तके ओनू अली दा पैर नजर आए थलो जमीन तके ओनू मुहम्मद अरबी दा पैर नजर आए फरमाया मेरी गैरत ते गवारा नहीं करदी कि मेरी बच्ची दे पैर दा निशान भी कोई गैर वेखे ओ मुसलमानो जरा गौर करो ऐसा इल्मा वाला बाप होवे ऐसी इस्मत ते इफ्फत वाली मां होवे ते फिर मेरा मालिक मौला पुत्र भी हसन है ने करीम हैन वरगे अता फरमा अगर थोड़ा ज़ौक होवे ते शेर मैनु पर सबीले तज़किरा याद आया किसे साहिबे दिल ने फरमाया सी के गोदी मां दी है दरसगाह फैली इत्थों जिंदगी दा नस्बुल ऐन बणदा इत्थों दाता
ते बाबा फरीद बन के हो दुखी दिलां दे लई चैन बनदा ते मां जे शर्म हया दी पैकर होवे फिर पुत्र वी गौस सकलैन बनदा सैयदा जहरा जे मां होवे हो फिर पुत्र भी सखी हुसैन बनदा अजत अल्लाह या रसूल मुश्किल कुशा अजे तक तो शुरू होंदे पे तुसी हुणे ही ठड्डे हो गए अजे तो मंजिल बड़ी दूर है अजे तुसी करबला भी पढ़ना ते असल च असी अज करबला तो बाद पढ़ना मैं तुहानू ज्यादा करबला तो बाद सुनावांगा क्योंकि पता चले ना कि भाई अपना ज़िबा करा के बतरीए ज़िबा करा के जरूरत तो इस्तेकामत दी पैकर सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने किस तरह के खुतबे इरशाद फरमाए वो भी तो जरा दसी ना जनाब तवज्जो है तारुफ की एक रिवायत होर पेश करने से मेरा दिल है थोड़ी इजाजत हो तो सुना दे जरा दौक नाल बोलो सुभान अल्लाह मेरे सरकार दे नौकर जरा गौर फरमाओ मेरे सरकार दे साहबी हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ मेरे आका दी बारगाह दे अंदर हाजिर होए आका जनाब दा खाना पकाना चाहना दावत करना चाहना फरमाया आवांगा मेरे सरकार कदी दावत नहीं सन ठुकराउंदे अल्लाह दे नबी कदी दावत नहीं सन रद्द फरमांदे होंदे फरमाया आवांगा तेरे घर खाना तनावल फरमावांगा दिन आया जनाब आला मेरे सरकार अपने सहाबी दे घर पहुंचे एक बकरी ज़बा करके आका वास्ते तैयार की पई जांदी है अब्दुल रहमान इब्ने औफ ने वेख्या मेरे नबी दियां जनाब आला चेहरे तो भुख दे आसार वादे ने आका भुखे ने इस तरह करके जनाब आला अंगूरां दा खुश अपने बाग च तोड़ के लेके आए मेरे सरकार दे सामने पेश कर दिता आका खाना तैयार होंदियां तक तुसां अंगूर तनावल फरमा लवो मेरे सरकार ने चंद दाने ले आका फिर बह गए हैरान ने मेरे सरकार पहले तो इस कैफियत दे अंदर कदी नहीं होए मेरे करीम दे नौकरो जनाब आला दौड़ के गए खाना तैयार सी पकड़ के मेरे सरकार दी बारगाह दे अंदर उठा के पेश कर दिता आका ने एक रोटी उठाई उत्ते तीन बोटियां रखियां फरमाया अब्दुल रहमान तेरी इजाजत है जी या रसूल अल्लाह इजाजत है फिर फरमाया तेरी इजाजत है जी या रसूल अल्लाह इजाजत है जदों तीसरी बारी फरमाया तेरी इजाजत है मेरे सरकार दे कदमां ते अब्दुल रहमान इब्ने औफ ने अपना मत्था टिका आख्या का बस करो मेरे सरकार इतना इम्तिहान मेरे कोलो ना लवो मैं कौन वहां इजाजत देने वाला आका तुसा कह छड़िया मैं बोल दिता मेरे सरकार बस करो मैं कितों थानू इजाजत देवा मेरे सरकार फरमांदे ने तू दावत मेरी कीती सी मेरे घर दे किसे होर बंदे दी दावत ते नहीं सी अपने गुलाम नु एक रोटी ते तीन बोटियां दे के फरमांदे ने फरमाया फला गुलामा नु आखी मेरी फातिमा नु जा के रोटी देवे ओ 10 दिन गुजर गए ने मेरी बच्ची दे पेड़ दे अंदर खाना नहीं गया मेरी बच्ची दे हलक तो नवाला नहीं उतरिया फरमाया जाओ देओ उना नु आको फातिमा नु आख रोटी खा लवे फातिमा नु आख खाना खा लवे मुसलमान जे एक दिन थी भुखी होवे ते मेनू भी आके दसया जे किवें सबर होंदे ने ते किवें हौसले होंदे ने फरमाया मेरी फातिमा नु देख के आओ 10 दिन गुजर गए ने उने खाना नहीं खाया लेकिन 10 दिन मेरे सरकार दी शहजादी ने एक दिन भी अपने अब्बा जान नु इह ना आख्या मैनू भुख लगी है मैनू रोटी लिया दिओ सबरो इस्तेकामत दा पैकर बन के बैठी है करबला दे अंदर हुसैन दा किरदार सुन के हैरान होंदे हो हैरान होवण दी जरूरत नहीं मुसलमानो जे ऐसी मां होवे ते पुत्र भी ऐसे ही होंदे ने जे ऐसी मां होवे ते पुत्र भी इंदे होंदे ने असी कहानियां सुना के सुलाने आ ते आप कुरान दियां लोरियां दे के सुलाने आउंदियां सन मेरे सरकार दे औलामो जे ऐसी अजीमत वाली मां होए अजीमत वाला बाबा बाप होवे ऐसी अजीमत वाला नाना होवे ते फिर पुत्र या हसन हुंदा है ते या इमाम हुसैन वर्गा हुंदा है हुण वक्त नहीं तवज्जो चाहनो तख्त ते बैठा यजीद मेरे इमाम वल बयत दा पैगाम दे वलीद बिन उतबा या उकबा दे जरिए दो इदे नाम है पता नहीं हसन कितने तो मैं जनाब की खिदमत के अंदर अर्ज करना कि वह बैठा मदीने के गवर्नर हाउस के अंदर मेरे इमाम ने इमाम नू उसने बुलाया मैं शुरू पे करना मैं तवज्जो चाहना मेरे इमाम जलवा कर रहे
ਕਹਿੰਦਾ ਬੈਤ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਤੇ ਬੈਤ ਕਰ ਲਓ, ਬਾਹਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣ ਦਿੰਦੇ, ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਰਹੇਗੀ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਹਰ ਤੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਕਰਨੇ ਆ ਸੀਨਾ ਤਾਨ ਕੇ ਡੰਕੇ ਦੀ ਚੋਟ ਤੇ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋਵੇ ਸੀਨਾ ਤਾਨ ਕੇ ਡੰਕੇ ਦੀ ਚੋਟ ਤੇ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਬੈਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਬੰਦਾ ਉਸ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬੈਤ ਕਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ, ਯਾਨੀ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਮੇਰੇ ਉਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੀ ਖਾਕ ਵਰਗਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਬੈਤ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਬੈਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਹਾਕਮ ਮੰਨ ਲੈਣਾ, ਸਰਦਾਰ ਮੰਨ ਲੈਣਾ। ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਕਦੀ ਸਰਦਾਰ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਹਾਕਮ ਮੰਨ ਲਵਾਂ, ਨਹੀਂ। ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਬੜੇ ਕਾਬਿਲ ਗੌਰ ਨੇ, ਇਬਨ ਜਰੀਰ ਤਬਰੀਨੀ ਵੀ ਨਕਲ ਕੀਤੇ ਨੇ ਤੇ ਅਲਬਿਦਾਇਆ ਵਨ ਨੇ ਹਾਇਆ। ਇਹ ਬੜੇ ਸਖ਼ਤ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਹੈ, ਬੜੇ ਸਖ਼ਤ ਲੋਕਾਂ ਦੀ। ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰ ਸੀ ਇਬਨ ਕਸੀਰ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਨਕਲ ਕੀਤਾ। ਅਲਬਿਦਾਇਆ ਵਨ ਨੇ ਹਾਇਆ ਵਾਲਾ ਲਿਖਦਾ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅੰਜਾਮ ਬੜਾ ਬੁਰਾ ਹੋਣਾ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੱਕ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨ ਦੇਣਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਵਤੀਰਾ, ਕੋਈ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਕੀ ਕਰੇ। ਬਹਰਹਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੂੰ ਕੂਫੇ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ, ਜਨਾਬ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ 2-9 ਮੁਹਰਮ ਉਲ ਹਰਾਮ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੇ, 3 ਬਾਅਦ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਣੋਗੇ ਮੈਂ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਸਟ ਕਰਦਿਆਂ 5 ਮਿੰਟ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਟੈਸਟ ਕਰਦਿਆਂ ਪੂਰਾ ਘੰਟਾ ਲਾਉਣਾ ਅਤੇ ਇਵੇਂ ਹੀ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਵਕਤ ਨਾ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨੌਕਰ, ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਜ਼ਰਾ ਬਾਜ਼ੌਕ ਹੋ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ। ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮ, ਅਰੀਜ਼ਾ ਪੇਸ਼ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਨੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਆਪਣੇ ਮਸਾਹਿਬੀਨ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੂੰ ਆਪ ਨੇ ਕੂਫੇ ਭੇਜਿਆ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪ ਕੂਫੇ ਪਹੁੰਚੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ 40,000 ਬੰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਬਾਇਤ ਕਰ ਲਈ, 40,000 ਕੂਫੀ ਜਨਾਬ ਆਲਾ। ਇਹਨਾਂ ਕੂਫੀਆਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ, ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਤੇ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉੱਠੀਆਂ ਸਨ। 22,000 ਦੇ ਲਸ਼ਕਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਦਬਖਤ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸਨ, ਖੇਮੇ ਜਲਾਉਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬਦਬਖਤ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸਨ। ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਕਰੀਮ ਦੇ ਉਲਾਮ, 40,000 ਬੰਦਾ ਆਪ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਬੈਤ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਖਤ ਲਿਖਿਆ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਆਪ ਨੇ ਕਿ ਬਲਾ ਆ ਜਾਓ, ਹਾਲਾਤ ਸਾਜ਼ਗਾਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉਲਾਮ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਜੇਕਰ ਬਲਾ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਵੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਨੋਮਾਨ ਬਿਨ ਬਸ਼ੀਰ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਜ਼ੂਲ ਕੀਤਾ ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ। ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਤੇ ਤਾਲੁਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਅਕਲ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲਵੋ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਓ, ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਇਮਾਮ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਨੂੰ ਮਾਜ਼ੂਲ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ, ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਨੂੰ ਗਵਰਨਰ ਬਣਾ ਕੇ ਕਿਉਂ ਭੇਜਿਆ? ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ ਕੂਫੇ ਦਾ ਗਵਰਨਰ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ। ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ, ਮਹਲ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਹਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਕੈਦ ਕਰ ਛੋੜਿਆ। ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉਲਾਮ, ਸਵੇਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਜਨਾਬ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਗਵਰਨਰ ਬਦਲ ਗਿਆ ਹੈ, ਜ਼ਾਲਿਮ ਬਦਨਿਹਾਦ ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਗਵਰਨਰ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਆਪਣਾ 40,000 ਬੰਦਾ ਲੈ ਕੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਗਵਰਨਰ ਹਾਊਸ ਦਾ ਇਵੇਂ ਘੇਰਾ ਪਾ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ ਇੱਟ ਨਾਲ ਇੱਟ ਵਜਾ ਦਿੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਬੈਦੁੱਲਾ ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਕਿਲੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜਿਆ, ਮਹਲ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਪਲਟ ਜਾਓ ਇਮਾਮ ਦੀ ਬਾਇਤ ਕੋਲੋ, ਵਰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੀ ਛੱਤ ਤੇ ਆਏ, ਉਹ ਕੂਫੇ ਵਾਲਿਓ ਅਸੀਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮਾਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਇਹ ਉਹ ਮੌਕਾ ਸੀ ਜਿਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਬਦਨਿਹਾਦਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਬੇਵਫਾਈ ਕੀਤੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ ਤੇ ਪੂਰੇ ਮਹਲ ਦੀ ਇੱਟ ਨਾਲ ਇੱਟ ਵਜਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਨਾਬ ਆਲਾ 2-2 ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਰੱਖੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੇ ਮਗਰਿਬ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਈ ਸੀ 40,000 ਬੰਦਾ, ਅੱਜ ਮਗਰਿਬ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪਿੱਛੇ 1,700 ਬੰਦਾ ਖਲੋਤਾ ਹੈ, ਸਲਾਮ ਫੇਰਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਬਦਬਖਤ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਅਲ ਕਾਮਿਲ ਫਿਰ ਤਾਰੀਖ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਮੁਹੱਦਿਸ ਇਬਨ ਸਾਕਰ ਨੇ ਤਾਰੀਖ ਦਮਸ਼ਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖੀ ਹੈ, 3 ਹੋਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਸਹੀ ਸਨਦ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਜਦੋਂ ਕੱਲੇ ਹੋਏ, ਬਦਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੂਨ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਬਦਨਿਹਾਦ ਦੇ ਫੌਜੀਆਂ ਨੇ ਆਪ ਤੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਨਬੀ ਦਨੋ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਹਾਸ਼ਮੀ ਜਵਾਨ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਜਦੋਂ ਹਾਸ਼ਮੀ ਜਵਾਨ ਮਹਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਬੈਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਜ਼ਿਆਦ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਬਾਇਤ ਕਰ ਲਵੋ। ਇਮਾਮ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਨਕੀਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੇਰੇ ਕੰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਨੇੜੇ ਹੋਏ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਥੁੱਕ ਦਿੱਤਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ।
एडिया सौखिया नहीं है गल्ला करनिया, एडिया सौखिया नहीं है गल्ला सुननिया। ए जनाबे आला पत्ता उस वेले लगता है जिस वेले जनाबे आला अमली कदम चाणा पैंदा है। एमपीए सामने बैठा होवे ते होवे वी जालिम, बंदा हक परस्त होवे ओनू ते कोई नहीं कीती जांदी। मुंह ते थुकना ते हाशमी जवाना दा कम होंदा है। आपने मुंह ते थुक के फरमाया, फरमाया तेरे वास्ते मेरे कोलों इस तो चंगा जवाब ही कोई नहीं। मेरे सरकार दे औलाम तलवार दवार कीता गया जनाबे मुस्लिम बिन नकील, सर मुबारक जुदा होया, आपका धड़ मुबारक जनाबे आला जुदा हो गया। इतना खून निकलिया मुसलमानों के पूरा दरबार जनाबे आला, पूरा महल मेरे सरकार दे नौकरों खून दे नाल भर गया। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद हैरान होके कहता है बंदे ते पहले भी कतल करते रहे हो, उन्होंने ते इतना खून नहीं निकलना होंगे जितना इस अल्लाह दे बंदे दा खून निकलिया। सियाने आखन लगे इब्ने ज़ियाद जिन्होंने पहले मारदा है मौत दे खौफ दे नाल उन्होंने बदन दे अंदर खून सुक जाता है ते मुक जाता है। अज तेरे सामने कोई आम नहीं आया, हाशमी जवान आया, अज हाशमी जवान आया है। इतनी रगां दे अंदर हैदरियां दा खून दौड़दा पिया है। अज तेरे सामने कोई आम नहीं आया, इहदे बदन दे अंदर मौत दे खौफ नाल खून सुकिया कोई नहीं है, बल्कि इसने ते जुर्रत नाल मौत नूं सीने नाल लाया, सिर खड़ा करके सिर उठा के मौत नूं सीने नाल लाया। ओ जनाबे आला मैदानी इलाके दे रहण वाले हो, ज़ौक वाले हो, इब्ने अली दे नौकर हो, इत्थे मैं तुहानूं जनाबे आला एक शेर अर्ज़ करना, अपनी जिंदगी दा हिस्सा बना लेना, अल्लाह दे प्यारियां दी जिंदगी का हिस्सा रहा। हजरत जनाबे आला मुस्लिम बिन नकील दा मतमाए नजर एक गल रही मुसलमान हो, सैयद वारिस शाह सरकार आप पे फरमान देने जे कर यार नाम दा मिले ताना झोली पा लिये थले सटिए ना जेकर यार दे नाम दी मिले सोली हो झूठा ले लिये पिछा हटिए ना जेकर यार दे नाम दी मिले सोली हो झूठा ले लिये पिछा हटिए ना। तवज्जो फरमाओ मुसलमानो, नौ मुहर्रम उल हराम दी रात तो मैं शुरू पिया करदा, सत मुहर्रम उल हराम नू मेरे इमाम ते पानी बंद कर दिता गया। और पानी बंद करन वाले बंदे दा नाम याद रखना, हुक्म देवन वाला यजीद, यजीद ने हुक्म दिता सी इब्ने ज़ियाद नू, इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिता इब्ने साद नू, अमर इब्ने साद पानी बंद करावन वाला, शिमर दिल जोशन पैरे लवावन वाला। मुसलमानो जरा गौर करना, नौ मुहर्रम उल हराम दी रात मेरे इमाम अपने प्यारियां दे खेमे दे अंदर जलवा कर रहे। आपने जनाबे आला सब तो पहले उस खेमे दा आपने जनाबे आला मुशाहदा फरमाया, जिथे आप दी बच्चियां बैठिया ने, जिथे आप दी हमशीर जलवा कर रहे, जिथे जनाबे आला गादी अब्बास जलवा कर रहे। आपने फरमाया सुनो, अज थोड़े कन्ना नू जे मेरी आवाज टकराए या नाने ते दरूद पढ़ींदा पिया वे या अल्लाह दा कलाम पढ़ींदा पिया वे। तवज्जो फरमाई जे एक बारी नाल। अच्छा मैंने एक गल दसो, थोड़ा बाजार केड़ा है जी, शहर केड़ा है जनाब दा इत्थे नेड़े जी, कोट काजी। अच्छा ए थोड़ा शहर, चलो लालियां कर लो तुसी, साडी धी बहन बेटी मेरी थोड़ी अस सारेयां दी, पर्दा करके पर्दा पूरा करके लालियां जाए, सारी अपनी इज्जत ते इफ्फत दे तकाजे भी पूरे रखे, सिर्फ जरूरत का कम करे, उसे पर्दे दे अंदर हया दी पैकर बन के नजर नीवियां करके घर मुड़ाए, असि लोगों नूं दसांगा बगई सी दसांगे, बोलो गई पर्दे चे नजर भी नहीं सुच चुकी, कम ही अपना जरूरी जो अस्पताल जो मामला गई बस वापस आ गई, किसे नूं दसोगे? क्यों? घर दी इज्जत है ते फिर हुसैन दी शहजादियां कौन ने? हाय हाय, शर्म नहीं आंदी? गैरत नहीं आंदी? अली दी बेटी कौन है फिर? मेरियां लखां नस्लां कुर्बान उस खाक कोलो जिस खाक ते एक वारी सैयदा सकीना ने पैर रखिया होवे। अपनी गल नहीं कर दे, मैं अपनी हमशीर दी गल करा कि बाजार गई सी ते पूरे पर्दे दे अंदर गई सी, पलट के आए पूरे पर्दे च। क्यों? घर दियां गल्लां भी लोगों नूं दसी दियां ने,
साडा गरेबान होएगा ते इब्ने अली दा हाथ होएगा। वो अपने घर दियां गल्लां नहीं सो करदे। शाम दा बाजार मैं बखर गया, मैनू आंदे ने शाम दा बाजार बयान कर। मैं आखिया मैं थानू बखर दा बाजार ना सुना, आंदे नी बखर दा तां नहीं सुनाना। मैं आख्या बदबख्तो, जिथे अपनिया बच्चिया जांदियां ने ओ नहीं सुनाना, ते जिथे ओ गईयां कि सय्यदा खातून ने जन्नत दे सिर दा इक वाल नजर आया, रब ने फरमाया हुण चानना नहीं होवेगा। पुछो लमा जलवागर ने तिरमिज़ी शरीफ दी सही रिवायत है, घर दे अंदर कुल चार बंदे, कितने चार, एक अली, एक हसन, एक हुसैन, एक सय्यदा खातून ने जन्नत, चार बंदे, और चार दो पुत्र होवन ते एक घर वाला होवे, सिर नंगा भी हो जाए ते कोई हुक्म है, कोई नहीं, घर जी होया, चार दीवारी जी हुई, एक सिर दा वाल चादर सिर की। रब ने फरमाया नहीं, बदल ले आओ गहरे गहरे फरिश्ते हो, उस वेले तक बदल हटणगे नहीं, उस वेले तक सूरज चढ़ेगा नहीं, जिस वेले तक मेरी नबी दी थी दवाल ना लुक जाए। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਨ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਸ਼ੇਖੁਲ ਹਦੀਸ ਨੇ ਥੱਲੇ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਿਆਨ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬੇਗੈਰਤ ਦਾ ਬੱਚਾ ਪਿਆ ਆਖੇ ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਲ ਦੀ ਸਿਰ ਤੋਂ ਚਾਦਰਾਂ ਖੋ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਜੇ ਖੋ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਇੱਕ ਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਜੁਰਤ ਯਜ਼ੀਦੀਆਂ ਦੀ ਕਿ ਚਾਦਰਾਂ ਖੋਣ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੀਆਂ, ਉਹਨੇ ਪੂਰੀ ਬਕ ਬਕ ਕੀਤੀ। ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਹੈ ਨੇ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਡਾਡੇ, ਉੱਠੇ ਉਹਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਚ ਪਕੜ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਕ ਬਕ ਕਰ ਲਈਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਲਿਆ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਾਰੇ ਕਰ। ਮੌਲੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦਿਹਾੜੀ ਤਾਰੇ ਦਿਸ ਗਏ, ਆਪਣੀ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ, ਆਪਣੀ ਘਰ ਦੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ। ਉਹ ਮੌਲਾਨਾ, ਉਹ ਸ਼ੇਖੁਲ ਹਦੀਸ, ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਮੁੜ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ, ਤੇਰੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਜੱਗ ਦੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਲ ਤੋਂ ਵੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਯਾ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਨਾ, ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਵੀ ਗੈਰਤ ਖਾਈਏ। ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਆਪਣੇ, ਬੁੱਢੀ 60 ਸਾਲ ਦੀ ਅੰਮਾ ਵੀ ਜਾਇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਤੇ ਉਧਰ ਸੈਯਦਾ ਸਕੀਨਾ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਤੇ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ। ਸੈਯਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਕੇ ਖੇਮੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਈਆਂ, ਸਿਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਚੁੱਕਿਆ, ਤੇ ਯਜ਼ੀਦੀਆਂ ਨੂੰ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰਨਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅਲੀ ਦਾ ਖੂਨ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਅਲੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਅਲੀ ਬਹਿਣ ਬੱਚੀ ਕਰੇਗੀ? ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਤੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਬੋਲੀਆਂ ਸਨ, ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਯਜ਼ੀਦੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਪਰਖੱਚੇ ਉੱਡ ਗਏ ਸਨ ਕਿ ਅਲੀ ਦਾ ਖੂਨ ਪਿਆ ਜੋਸ਼ ਮਾਰਦਾ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈਏ? ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਹੋ। ਖੈਰ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਖਲੋਤੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਫਿਰ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਕਰਾਂ। ਉੱਠੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਗਰੇਬਾਨ ਚੋਂ ਪਕੜੇ ਤੇ ਆਖੇ, ਮੌਲਵੀਆ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਖੋਲੀ ਆ ਨਾ, ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰੇ ਵੀ ਖੋਲ। ਮੈਂ ਆਖਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਆਖੇ ਤੇਰੀ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਹੈ, ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਵਾਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਕੰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਲਾਂਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ। ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੋਂਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਨਾ ਜਾਨ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿ। ਰੋਈਏ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਗੇਰ ਲਵੇ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਕਰੇ ਅਸਲਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਹੋ ਭਾਈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਦੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ। ਉਹ ਰੋਵਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਾਨ ਰੱਖੀ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ। ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਲਮ ਅਲੈ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਿਸੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਖੇਮੇ ਚ ਮੈਨੂੰ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਆਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅੱਜ ਨਾਨਾ ਜਾਨ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਯਾ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੱਦਿਸ ਇਬਨ ਅਸਾਕਰ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਿਲਾਵਤ ਤੇ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਖੁਦ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਖੇਮਿਆਂ ਵੱਲ ਗਸ਼ਤ ਕਰ, ਇਹਨਾਂ ਖੇਮਿਆਂ ਵੱਲ ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਅਲੈ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਗਸ਼ਤ ਕਰ, ਮਤਾਂ ਕੋਈ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਸਾਡੇ ਖੇਮਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਏ। ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਫਿਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਕਬਰ, ਆਪਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਕਦੀ ਇੱਕ ਖੇਮੇ ਨੂੰ ਕੰਨ ਲਾਵੇ, ਕਦੀ ਦੂਜੇ ਖੇਮੇ ਨੂੰ ਕੰਨ ਲਾਵੇ, ਕਦੀ ਇੱਕ ਨੂੰ ਢੋ ਲਾਵੇ, ਕਦੀ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਢੋ ਲਾਵੇ। ਇਵੇਂ ਪਕੜਿਆ ਜਨਾਬ ਆਲਾ, ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੈ ਜਵਾਨ, ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਹੈ, ਕਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹੈ? ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਹਮਣੇ ਦੇ ਲਸ਼ਕਰ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ, ਜਾ ਖੇਮਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਨ ਲਾ ਕੇ ਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜੰਗ ਦੀਆਂ ਕੀ ਮਨਸੂਬਾ ਬੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜੰਗ ਦੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੈ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਿਰ ਕੰਨ ਤੇ ਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਟੋਹ ਤੇ ਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੀ ਸੁਣਿਆ ਹੈ? ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਲਜਪਾਲਾ, ਮੈਨੂੰ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਖੇਮੇ ਨੂੰ ਕੰਨ ਲਾਏ ਨੇ, ਜਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਨਾ ਜਾਨ ਤੇ ਦਰੂਦਾਂ ਦੇ ਕਜਰੇ ਪੇਸ਼
पेश किए जा रहे हैं कि बोला मैं तो होर कुछ भी नहीं सुने। फरमाया चला जा तेरी जान बख्शी है, चला जा पलट जा। मेरे सरकार के नौकरों कहता है लजपाला हूँ कौन जावे ते किवें जावे, थोड़े कदमों के अंदर आके पलट के कौन जावे। सानू ते दसिया गया सी तुसा तख्त वास्ते आयो, सानू ते दसिया गया सी तुसी ताज वास्ते आयो। कि भला मैनू ते हुण पता लगा तख्त ताज ते थोड़ी जुत्ती दी नोक ते रहिंदे हुंदे ने, तख्ता ते ताजा नू ते तुसी ठोकरा मारदे हो। कि भला सानू ते हुण पता लगा है तुसी ते अपने नाने दे दीन दी हिफाजत वास्ते आयो। कि भला कदमों के अंदर अपने पैरों के अंदर कबूल फरमाओ। हुण जिंदा भी कल तक मैं यजीदी बन के जिंदा रहा, अज दियां सावां भी मैं यजीदी बन के लईयां ने, लेकिन हुण जिंदा भी हुसैनी बन के रहना है ते मौत नू सीने भी हुसैनी बन के लाना है। मेरे किबला हुण बस हो गई है मेरे सरकार दे नौकरो, इसे वास्ते मैं जनाब दी खिदमत दे अंदर प्यार करना। हुसैनी जाम ही ऐसा है, जेड़ा हुसैनी जाम पी लवे उन्हों जग दे जामने की मदा देना है। मेरे सरकार दे उलामो हुण अगली गल पूरी तवज्जो नाल समाज फरमाना। फिर मेरे इमाम अपने बड़े खेमे दे अंदर गए, साढ़े पिंडाल तो कुछ कम जनाब आला इहाते दे लिहाज नाल मेरे इमाम जलवा कर रहे ने अपने सारे जान सारा नू बुलाया। फरमाया तुसा मदीने इमाम ने फरमाया, फरमाया जे पलट के जाना चाहते हो तो चले जाओ। फरमाया मैं थोनू नहीं रोकदा, मैं सर दी चोटी तो लैके पैर दी तली तक थोड़े तेरा दी बैठा वा। मेरे सरकार ने फरमाया चले जाओ, हुण कौन जांदा ते किवें जांदा। हुसैन दी बारगाह दे अंदर जे मैं तुसी खुशबख्ती नाल आए हाय काश के बैठे होते, असा उतो किवें उठ के जांदे मुसलमान हो। मेरे इमाम ने फरमाया चले जाओ, हत्ता कि मेरे इमाम दी खिदमत चो कौन उठ के जांदा ते कोई भी नहीं गया। आपने फरमाया शहजादा अली अकबर नू चरा कुल कर दिते जान, खेमे दे अंदर अंधेरा कर दिता जाए। ये शर्म महसूस पे करदे ने, ये मेरे हया दी वजह तो नहीं पे जांदे। मेरे सरकार दे उलामो चराग बुझा दिता गया, काफ़ी देर जनाबे आला चराग बुझिया रहा। हत्ता कि मेरे पाक इमाम ने काफ़ी देर बाद फरमाया दोबारा चानन किया जाए, दोबारा उजाला किया जाए। मेरे सरकार दे उलामो वेखिया लोकां दे रुखसारां ते हंजू लुड़दे पए ने, पर कोई उठ के नहीं गया मुसलमानो, कोई जनाब आला आप दी खिदमत उठ के नहीं गया। हत्ता के आप जलाल दे अंदर आके फरमांदे ने, फरमाया ओ अल्लाह दे ओ बंदेओ तुसा जांदे क्यों नहीं, मैं जे थानू आना चले जाओ। फरमाया क्यों नहीं जांदे मेरे सरकार दे उलामो, मेरे सरकार दे एक सहाबी हजरत हबीब इब्ने मुजाहिर उठे, 80 साल तो ज्यादा आपकी उम्र हो चुकी है, आपके बदन ते जनाब आला राशा है कम देने पे, चिट्टी दाढ़ी अगे करके फरमांदे ने किड़े मुंह नाल जावां, सुभान अल्लाह किड़े मुंह नाल जावां ते क्यों जावां। 80 साल नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, सैनियत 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 सिदियत मुर्दाबाद। ये यजीदियत मुर्दाबाद का नार नारा लाया करो, क्योंकि 10 मुहर्रम नु साडे कोल मौली साहब आए तो उन्होंने नारा चुभे है, सुभान अल्लाह। जो उन्होंने चुभे है ना, तो फिर तुम्हें पता है भजनू कुछ है चुभती पई है तो आशिक फिर और चुप के रखते हैं। सही कढ़ा रहे हो, अच्छी गल है, लेकिन वक्त थोड़ा है तो गल्ला ज्यादा ने, बात भी जाना है। असल करबला तो बाद मैं नहीं समझता थानू करबला तो बाद किसी ने सुनाया होगा, मैं नहीं, इस वास्ते मैं थानू करबला तो बाद लेके जाना चाहना ताकि थानू वाले बैठ के हौसले ना पता चले। भाइयों रोक नाल बैठे हो ना, करबला दो के बोलो सुभान अल्लाह। मेरे सरकार दो आलम अलैहि सलातो व सलाम फरमाया
जाते हो क्यों नहीं जाते क्यों तुसी पलट के नहीं जाते मैं आना मेरिया सवारियां भी लेके चले जाओ हजरत हबीब इब्ने मुदायर उठे अपनी चिट्टी दाढ़ी पकड़ के जनाबे आला इस तरह तका के कहंदे ने किबला किवें चले जाइए मेरी 80 साल उम्र हो गई है किबला मदीने जावांगा तां भी मर जावांगा मक्के जावांगा तां भी मर जावांगा शाम दे अंदर जावांगा दो साल चार साल दस साल कितना को जिंदा रह लेना है आखिर मौत ते आ ही जानी है आखिर जान ते चली ही जानी है किबला मैं केड़े मुंह नाल जावा जे थानू छोड़ के मैं कब्र दे अंदर गया थोड़े नाना जान ने मेरे कोलो सवाल कीता मेरे डोतरे नु औखे वेले छोड़ के क्यों आ गया सा फरमाया मैं की जवाब देंगा किबला मैं कोई नहीं जाना थोड़े कदमा विचो मेरे सरकार दे औलाम आपने अर्ज की थी मेरे सरकार जे थानू लगता है मैं बुढ़ा हो गया जे थानू लगता है मैं कमजोर हो गया वा फिर हुण तलवार मैनू दिओ या दो कतल करके आ जावांगा या अपनी जान भी दे के आ जावांगा या मर जावांगा या किसे नू मार देंगा किबला असा बेवफाई करन वास्ते नहीं आके बैठे असा ते इत्थे जनाबे आला वफादारी दा ए ऐलान करन वास्ते आए बैठे हैं कि ये दिल भी हुसैनी है ये जान मैनू ज्यादा वड्डे पीर साहब दे और ज्यादा अपने पीर भाई नजर आंदे पए ने मैं भी सियाल शरीफ दा नौकर अंदर गौर करो इत्थे कौन बैठा है जेड़ा हुसैनी नहीं इस वास्ते मैं थानू आना मेरे नाल ए शेर जे तुसा मेरे नाल पढ़या ते इंशाल्लाह 5 बजे तई मैं इत्थे बैठा मेरे नाल पढ़ लो मुसलमानो के ये दिल भी हुसैनी हुण मैनू नहीं समझ आ रही जिहड़ा पढ़दा पिया ओह ते हुसैनी होया ते जिहड़ा नहीं पढ़दा पिया पता नहीं किहड़ी बला बैठा है इस वास्ते मेरे नाल पढ़ो कि ये दिल भी हुसैनी है ये जान भी हुसैनी है अलहमद के अपना तो ईमान भी हुसैनी है अलहमद के अपना तो ईमान भी और कोई माने या ना माने अपना ये अकीदा है कि हर कारी के होंठों पर कुरान भी हुसैनी है हर कारी के होंठों पर ओ मुसलमान में चुप रहने वाली गल नहीं है मेरे नाल पढ़ो के हर कारी के होंठों पर कुरान भी हुसैनी है और रौनक है मसाजिद में शब्बीर के कदमों से मिंबर भी हुसैनी है आला भी हुसैनी है मिंबर भी हुसैनी है आला भी हुण मजा आ रहा है क्योंकि मैनू विचों कोई कोई होर भी नजर आ रहे हैं वो हैरान पे होंदे ने कि सुनिया दे खतीब भी इंदे होंदे ने ते सुनिया दे सुनन वाले भी इंदे होंदे ने क्योंकि पता है मिजाज की है अगला कूड़ भी मारे ना ते उहनां दी कौम इमदाद देंदी है जो वो हैरान हो जांदा है इहनां नूं की हो गया मारिया ते मैं कूड़ी है ते तुहानूं अल्लाह दा बंदा कुरान ही सुना देवे ना तुसीं इंज करके बैठे होंदे हो ते मैनूं लुत्फ इस गल दा आंदा पिया कि अज मेरे नाल गूंज पाई बैठे हो तुसीं ज़ौक नाल बोलो जे दिल भी हुसैनी है मेरे सरकार दना करो मैं थोड़े दौक नु सलाम करना ते अग्गे चलना वक्त दा मन दे अंदर गुंजाइश नहीं मैं जल्दी जल्दी जनाब नु करबला तो बाद ले जाना चाहना ओ मेरे करीम नबी दना करो हत्ता के मैदाने जंग ला दित्ता गया हत्ता के जंग दा जनाब आला मैदाने कारसाज लग गया मैं इको अपने इमाम दी शहादत दी और आप दी करामत दी गल करके करबला तो बाद जाना गौर करना मुसलमानो मेरे इमाम ने जनाब अमीर हमजा दा जुब्बा पाया सही रिवायत मेरी गर्दन ते भी मेरे मोंडियां ते आपने जनाबे सैयदना हजरत अमीर हमजा मेरे सरकार दे चचा जान दा जुब्बा पाया ते मौला मुश्किल कुशा दी तलवार चाहिए मेरे मौला मुश्किल कुशा दी तलवार मुबारक आप दे हाथ दे अंदर आप दे सिर दे उत्ते जनाबे आला इमामा मेरे कमली वाले ताजदारे मदीना वाला मेरे सरकार दे औलामो कल्ले मैदान जंग दे अंदर मेरे इमाम खड़े ने 16 तो लेके 96 तक दी रिवायत है बाद ने 16 लिखिया बाद ने 96
तक लिखिया कले कले बंदे आपके सामने आए एक एक करके आए ने जेड़ा सामने आया दो दो टुटे होके गया है एक इमाम ने सारिया के दो दो टुकड़े किए हत्ता के जनाबे आला यकबारगी नाल हमला किया गया तीरां दी बारिश मेरे इमाम ते कर दी गई इमाम आली मकाम दे पतने अकदस पतने मुअत्तर मुनव्वर मुकद्दस दे अंदर इतने तीर बेवस्तो है मुसलमानों अपनी सवारी तो आप थले गिरे ने ए ओ वेला है जिस वेले शिमर जिलजोशन आप दे सीने ते चढ़ के आके बैठा आपने फरमाया जरा गरेबान चाक कर जरा मैं तेरा सीना तकना चाहना वा सीना वेखिया फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शहादत दा वेला करीब आ गया है फरमाया मैं शहीद होवण वाला कहंदा है थानू किवें पता चलिया फरमाया मेरे नाना जान ने फरमाया सी तैनू कतल करन वाले दे सीने ते बस दा निशान होएगा फरमाया मैं तक लिया और सुन शिमर जग झूठा हो सकदा है पर मेरे नाने दी जुबान ते हक जारी होंदा है मेरे नाने ने फरमा छोड़िया मेरी शहादत दा वेला आ गया वार कर दिता गया मुसलमानो मेरे इमाम दा सर अकदस आप दे तंत जुदा कर दिता गया सन्नान ने आप दा सर मुबारक जुदा कीता लेकिन मुसलमानो जरा गौर करो आप दे बदन दे दो टुकड़े नहीं होए बल्कि इस्लाम दी तारीख दे दो टुकड़े हो गए ने एक पासे हुसैनी नजर आए दूजे पासे बदबख्त यजीदी नजर आए मेरे मुसलमान भाईओ अज मैं थानू आखा जरा गौर करना उलमा नु दावत देना अज कोई आखे मैं मुहम्मदी हां पर हुसैनी नहीं हां उदा मुहम्मदी होण दा दावा कबूल है कोई कबूल नहीं मियां जे तू मुहम्मद ही हुसैनी नहीं तो फिर तू मुहम्मद ही भी नहीं अज कोई आखे मैं सिद्दीकियां फारूकियां उस्मानियां ते हैदरियां लेकिन हुसैनी नहीं आ उन्हों आखणगे मियां हुण तू कुछ भी हो सकना है मोमिन नहीं हो सकता क्योंकि मोमिन होंदा ही ओए मोमिनो जिदे सीने दे अंदर जिदे बदन दे अंदर हुसैन दी मुहब्बत इन पई दौड़दी होवे जिवें रगां दे अंदर खून दौड़दा पिया है ओ मेरे मुसलमान भाईओ हुण ज्यादा तंग नहीं करांगा बस दो वेरी ये जुमला मेरे नाल पढ़ो ताकि थानू ओ सुना मैं जनाब आला थोड़ा ईमान ताजा होए कि ये दिल भी हुसैनी हाय हाय मैदानी इलाका होवे मुहिबी ने आले बैत दा ते एक भी चुप रवे ते मेरे पसीने बहान दा की फायदा इतना दूर ते टीवी भी पिया होवे ते चैनल बदल जांदा है जे मैं थोड़े दिल दा चैनल ना बदल सका ते मैं मौलवी कादा फिर पढ़ो मेरे नाल के ये दिल भी हुसैनी है ये जान भी हुसैनी है अलहम्द के अपना तो ईमान भी हाय हाय ओ दस मुहर्रम उल हराम दी रात ओ दस मुहर्रम उल हराम दी रात जड़ी सुन्नी भी नहीं सुनांदा कोई दूजा भी नहीं सुनांदा मैं पढ़िए अल्लाह दी कसम है रोंगटे खड़े हो गए ने बैठे ने आले बैते अधार खेमे जला दिते गए मुसलमानो सैयदा ज़ैनब जलवा करने इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमार करबला जलवा करने मेरे इमाम दियाँ शहजादियाँ जलवा करने कोई तवज्जो न बटावे तवज्जो रखना मुसलमानो सारे बैठे ने खेमे जला दिते गए ने साडे उत्ते ते छाए मुसलमानो तफदे सहरा दे अंदर बैठे ने मेरे मुसलमान भाईओ अखां दे सामने बाप दा लाशा पिया अखां दे सामने भाइयां दे लाशे पे ओ कुर्बान सैयदा ज़ैनब दी शान कोलो फरमाया अज कोई ना रोवे पता है मैनू थोड़े अब्बा जान दा लाशा सामने पिया मेरे भाई दा लाशा सामने पिया पर अज कोई ना रोवे अज कोई आंसू ना बहावे यजीदी ए ना समझणे त्रुट गए ने ए ना समझणे ना दे हौसले पस्त हो गए नहीं ते इन्हां दा मकसद हल हो जाएगा फरमाया इन बैना है ताकि इन्हां नू पता चले अल्लाह ने किसे खानदान नू जुर्रत तो इस्तिकामत दा पैकर बनाया है ते उन्हों खानदाने मुहम्मद ही कहने हो ओ पाक मुहम्मद दा खून होंदा है बारह मुहर्रम उल हराम नू इमाम ज़ैनुल आबिदीन नू बेड़ियां ते अतखड़ियां लाइया गई काफला दमिश्क वल यजीद कंजर दे दरबार दे अंदर उहदे महल दे अंदर लेके जांदे पए ने मुसलमानों जरा गौर फरमाना इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी जांदे पए ने सरकार दियां मुतअद्दद शहजादियां भी जांदियां पईआं ने वक्त नहीं है मैं जल्दी जल्दी अपनी गल नू मुकम्मल करना चाहना सारे जांदे पए ने मुसलमानो आपने जनाबे आला सैयदा ज़ैनब उत्थे मेरे सरकार दे गुलाम सन हजरत
سال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نو پتا چلے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ باغیاں دا قافلہ آندا پیا فرمایا کون باغی کنوں باغی کہندے پیو جدو پتا چلے میرے آقا دی آل بارے اے لفظ استعمال پہ کر دے نے فرمایا او بدبختو جنہاں دی محبت ایمان دی جان ہوندی اے جنہاں دی محبت بغیر ایمان مکمل نہیں ہوندا تساں انہاں بارے گندا لفظ استعمال پہ کر دے ہو ایویں کردے پڑھدے دوڑدے دمشق دے داخلی دروازے تے جا کے پہنچے ہاتھ بن کے کھڑے ہوئے نے ویکھیا میرے سرکار دی آل اطہار گزردی پئی ہے میں اس تو زیادہ کچھ نہیں کہندا انہاں ویکھیا کلا کون ہے رومن والا اے کون ہے جڑا ساڈے واسطے روندا پیا ہے فرمایا کون ہوندے ہو عرض کیتی مینوں چھڈو تسی کون ہو فرمایا مینوں سکینہ بنت حسین کہندے ہائے ہائے میں سکینہ بنت حسین آپ نے عرض کیتی میں وی تھوڑے نانا جاندا ادنا جے غلام ہوندا وا مسلمان ہو میں نتیجہ تھانوں سنانا چاہنا ذرا غور کرنا فرمایا طاقت ایتھے میرے کول کوئی نہیں لیکن کوئی حکم مینوں ضرور دیو تاکہ تعمیل کرا کل تھوڑے نانا جان نو چہرہ ویکھاون جوگا تے ہو جاواں انہاں دا سامنا کرن جوگا تے میں ہو جاواں میرے سرکار دے غلام ہون پیٹ خالی ہوئے کئی دن تو کھانا نہ کھادا ہوئے بھکا تے آکھے گا روٹی لے کے آؤ جنہاں دے ہل خشک ہو کے کنڈے بنے پئے ہون او تے آکھن گے جاؤ پانی لے کے آؤ جنہاں دے پیر دے اندر جتی نہ ہوئے تھلیاں زمین تے لگن تے سڑدیاں پئیاں ہون او تے آکھن گے جاؤ جتی لے کے آؤ لیکن میں قربان حسین دی بیٹی کولو اے نہیں فرمایا جتی لے کے آؤ اے نہیں فرمایا پانی لے کے آؤ ہل خشک ہویا پیا ہے اے نہیں فرمایا مینوں روٹی لے کے دیو سارے احکام نہیں ارشاد فرمائے فرمایا کر سکدے ہو تے اتنا کرو ساڈے ابا جان دا سر اقدس ساڈے درمیان دے اندر لے کے جاندے پئے نے تے جڑے لوگ سر اقدس نو تکنا چاہندے نے انہاں دیاں نظراں ساڈیاں چادراں تے پے جاندیاں نے تے ساڈی غیرت تے گوارا نہیں کردی کسے غیر دی نظر ساڈی چادر تے پوے اگر کر سکدے ہو تے اتنا کرو انہاں نو آکھو ساڈے ابا جان دا سر اقدس تھوڑا اگے لے کے چلن مسلمانوں آپ نے روٹی دی آپ نے پیر دی جتی دی اپنے پانی دی فکر نہ کیتی بلکہ ایسے عالم دے اندر بھی فکر کیتی ہے تے اپنی عصمت تے عزت تے حفاظت دی فکر کیتی ذرا غور کرو آپ نو پتا ہے دن زندگی دے گزر جانے نے اللہ دے سامنے تے اقوال پیش کیتے جانے نے اللہ دے سامنے تے ساڑے اعمال پیش کیتے جانے نے سید وارث شاہ سرکار آپ دا جملہ جے تھوڑا ذوق ہوئے تے میں عرض کراں آپ پہ فرمان دے نے کاف ککھاں دیاں کلیاں میں تے نہیں تھکے تسی تھکے بیٹھے تے بڑے شیر نے تے علی آنا ہے کاف ککھاں دیاں کلیاں رہن کھڑیاں تے چونے دار حویلیاں اے ٹھہندیاں نے ویلے اوکھڑے سوکھڑے لنگ جاندے ਕੱਲਾਂ ਯਾਦ ਸਜਣ ਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਕਰੋ ਖਿਤਾਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਬਿਖਾਰੀ ਕਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਉਤਰੋ ਨਾ ਬਲਕਿ ਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮਲ ਸਾਹਿਬ ਜਲਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਸਨ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਉਹ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਉਹ ਬੈਠੇ ਸਨ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਬਾਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਕੈਮਰਾ ਵੀ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮੁਤੱਬਰ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਮੁਦਰਿਸ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਜੇਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਝੰਝੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਕਿ ਥੱਲੇ ਲਿਆਂਦਾ ਪਿਆ ਬਾਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੁਰ ਉਹ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਵੀ ਜਲਵਾ ਕਰ ਸਨ ਵਾਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੁਰ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਜਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਸੁਰ ਇਹ ਵੀ ਲੱਗ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਵੀ ਉਹ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਸੁਰ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਯਾਰ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਖਿਤਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਯਜ਼ੀਦੀਆਂ ਦੇ ਫੌਜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਚਾਦਰਾਂ ਖਿੱਚ ਲਈਆਂ ਨੇ ਅੱਗੋ ਜਨਾਬ ਕੌਮ ਤੇ ਰੋਵੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੁੱਤੇ ਮਾਰੋ ਅਖੇ ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਚਾਦਰਾਂ ਖਿੱਚ ਲਈਆਂ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਕਿਧਰੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਯਾਰ
अल्लाह की कसम नाराज हो जाते हो तो मैं हैरान होकर बैठा मेरे को किबला लकीर के अंदर रह के नहीं खेड़िया जाता बार बंदा जब तक निकले नहीं तो हक वादे ही नहीं आते जे यजीदियां का बूथा साड़ना है तो कूफियां का बूथा भी साड़ना है एक दा साड़ दे दूजे दा नहीं साड़ दे तख्त बैठे यजीद मेरे किबला हुजूर मैं आप दी तवज्जो तख्त बैठे यजीद तख्त बैठे सज्जे पास एक मकाम बनाया गया मेरे सरकार दी आले अथार खड़ी सैयदा ज़ैनब जलवागर ने सलामुल्लाह अलैहा बोलो सलामुल्लाह अलैहा आप दी अज़मत ते करोड़ों सलाम आप जलवागर ने तुहानू पता है कुर्सी दा नशा बड़ा डाढा हुंदा है शराब का नशा 24 घंटे च उतर जाता है कुर्सी का उतर दे ही नहीं जेड़ा एक बड़ी चढ़ पावे आंदा मैनू फिर दे होर दे लत्थे ही नहीं आली ओ जनाबे आला बैठा आंदा तक ज़ैनब तेरा खानदान मैं मिटा दिता तेरे नाम लेवा मिट गए कोई थोड़ा ना लैन वाला भी नहीं रहा एक सैयदा ज़ैनब आप दी भतीजियां बीमार भतीजा ऐसे आलम के अंदर 32 लाख मुरब्बा मील का काबिज आके बैठा होवे ते तुसा ईमान नाल दसो मुसलमानो उस जे बंदे दे सामने कोई बोल सकदा है लेकिन जे सामने अली दा खून होवे आपने फरमाया तू तेरी औकात तू साडे नाम मिटां तू साडे खान एक बारी तो भी हक्का बक्का रह गया मैं तो समझ आया हुण कुछ कम लथ के होना है पर सुभान अल्लाह तेरी की औकात के तू साडे नाम मिटावे मुसलमान भाईओ सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा आपने जनाब आला जदों जुमले बोले ना तो मुअज्जिन ने अज़ान की आवाज बुलंद की जदों ये जुमला मुबारक फिकरा मुबारक कलमा मुबारक गूंजिया ना यजीद दे महल दे अंदर के अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सैयदा ज़ैनब ने रोशनदान वाले इशारा फरमाया फरमाया तक यजीद ए मेरे नाना जान दा नाम बुलंद होंदा पिया ए मुहम्मद अरबी दा नाम बुलंद होंदा पिया ओ तू कौन वे साडे नाम मिटावण वाला सुन मेरे नाना जान दा नाम बुलंद पिया होंदा ई ए सिर्फ तेरे दमिश्क दे अंदर नहीं ए मदीना ए मुनव्वरा दे अंदर भी बुलंद होंदा पिया होणा ए मक्कातुल मुकर्रमा दे अंदर भी ए हिंद दे अंदर भी ए फारस दे अंदर भी ओ तू कौन वे साडे नाम मिटावण वाला आज भी साडा नाम जिंदा है ते कयामत तक साडा नाम जिंदा हो जावे रहेगा आखिरी गल आखिरी गल मुख्तार बिन उबैदा सकफी इस बंदे का नाम सुने इस बंदे ने इमाम पाक दे कादल को बदला लिया आखिर ते कम कर बैठा पानी फिर बैठा लेकिन वो मकसूद नहीं अर्ज करना कातल को बदला लिया एक दिन तख्त बैठा आंदा इब्ने साद नु पकड़ के लेके आओ अजू तक किला कमा करना है मुसलमानों जे ये रिवायत गौर ना सुनो तो मैं सुनावा फिर मेरी तकरीर खत्म है नहीं तो मैं हूं ही छुट्टी दे दो माशाल्लाह मैं तो आख्या तुसी आपके मन साहब अल्लाह दे वाले लेकिन क्या बात है थोड़ी जरा ज़ौक नाल सुभान अल्लाह प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो जरा गौर नाल रिवायत सुनना ताकि पता चले जनाब आला यजीदियत किनू कहंदे ने हुसैनियत किनू कहंदे होंदे ने मुख्तार कहंदा इब्ने साद नू पकड़ के लेके आओ पकड़ के जनाब आला इब्ने साद नू पकड़न जनाब आला गए ने खुद नहीं आया उहदा बेटा आया उहदा नां सी हफ्स पुछदा मुख्तार तेरा अब्बा किधर गया आखे जी अब्बा ते अजकल गोशा नशीन नफल पढ़दा पिया उन्हें आख्या वाह तेरे प्यो दे नफल इहदा मतलब है हर किसी दे नफलां तो भी मुतासर नहीं होना चाहिए हर किसी के सजदियां तो भी मुतासर नहीं होना चाहिए मेरा अब्बा अजकल नफल पढ़ता पिया कहता है उस वेले तेरे अब्बे दे नफल किधर गए सर जो मेरे सरकार दी आल दे खून नाल अपने हत्थां नूं रंगीन पिया करता सी उस वेले किधर गए सन उहदे नफल पकड़ के लैके आओ इब्ने साद नूं पकड़ के लैके आए अमर इब्ने साद सामने खड़ा मुख्तार कहता है हाँ भाई साद मैं तेनों भी कतल करना है तेरे पुत्र नूं भी कतल करना है मैं हुसैनियत यजीदियत का फर्क पिया दसना तुहानू गौर करना मैं तेनों भी कतल करना है तेरे पुत्र नु भी कतल करना दस पहले तेनू मारा या तेरे पुत्र नु मारा लर्जा तारी हो गया जनाब इब्ने साद दे बदन ते गोडियां भार मुख्तार दे सामने गिर गया ते कहंदा है मुख्तार मैनू पता है तू मैनू भी मारना है ते मेरे पुत्र नु भी मारना है लेकिन अल्लाह दा वास्ता ही पहले मैनू मार दे मेरे पुत्र नु पहले ना मारी ओ केड़ा सोना 22 साल दा जवान मेरी अक्खां दे सामने मरेगा मेरा कलेजा फट जाएगा उदी मौत वेख के मैं मर जावांगा मैनू पहले मार दे पहले मेरे पुत्र नु ना मारी मुख्तार ने अपना हाथ अगे बढ़ाया अपने दूजे हाथ नाल जनाब आला जोर नाल ताली बजा के कहंदा है बस तेनू इजाजत लैण वास्ते किसने बुलाया मेरी जो मर्जी मैं ओ करा मैं ते तेनू इस वास्ते बुलाया सी ताकि लोगों नु दसा यजीदियत की होंदी है ते हुसैनियत की होंदी है ओ इब्ने साद मैं तेरे सामने एक पुत्र मारन दी गल कीती तेरा पिता पानी हो गया तेरे बदन ते लर्जा तारी हो गया तू गोडियां भार मेरे सामने जमीन ते गिर गया मेरे
सरकार दे नौकरो कहंदा है तेरे कोल ते एक पुत्र दी मौत नहीं वेखी जांदी ओ जरा फातिमा दे लाल नु ते याद कर तेरा अली दे पुत्र नु ते याद कर जिन्हें अकबर चाया तामी अल्हम्दुलिल्लाह दा कलमा पढ़िया जिन्हें असगर चाया तामी अल्हम्दुलिल्लाह दा कलमा पढ़िया उसने ते नहीं आख्या गोडे खोड़ के ओ यजीदियो मेरे पुत्र नु छोड़ दियो ओ ते तेरी तरह ओदे बदन ते तलदा तारी नहीं होया उन्हें ते अपनी जान दी भीख नहीं मंगी अज मैं कायनात नु दसना चाहना वा मौत सामने वेख के हाथ जोड़ के जान दी भीख मंगण वाले नु यजीदी कहंदे हुंदे ने ते सीना तान के सिर चाक के मौत नु सीने लाण वाले नु हुसैनी कहंदे हुंदे ने मैं ये दसना सी दुनिया वालों के यजीदियत की होंगी है हुसैनीयत की होंगी है अल आखिर मुसलमानों में तवज्जो चाहना हुसैनीयत ना है जुर्रत दा हुसैनीयत ना है इस्तिकामत दा हुसैनीयत ना है इस्मत दा हुसैनीयत ना है जनाब आला इफ्फत दा मेरे सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम दे उलाम इसे वास्ते मैं जनाब की खिदमत के अंदर ये सारे कलेमा तर्ज किए ने कोई मकाम ऐसा नहीं आया जिथे अली का पुत्र टुट गया हो जिथे अली का पुत्र का हौसला पस्त होया बल्कि ओते ऐलान पे कर देने हजरत रूमी कश्मीर ने फरमाया कि जिन्ना दुखा विच दिल पर राजी ते ओ तू मैं सुखवा हरे ए दुख कबूल मुहम्मद बख्शा बस राजी रहन प्यारे भाई हज़रात अल्लाह तुहानू बरकत देवे मेरे मेज़बान मुकर्रम नू बरकत देवे दिल कीता है कुछ शेर तुहानू सुना दें जे थोड़ा दिल नहीं भी कीता तुहानू मेरा दिल कीता है ये मेरे अल्लों बर्दाश्त फरमा ये मैं तुहानू सुनावांगा फिर इंशाअल्लाह ताला मैं जनाब को इजाजत तलब करांगा अल्लाह बरकतां देवे लेकिन जे पहले शेर से हाथ चुक के दाद आई तो फिर तो मैं अगला पढ़ांगा नहीं तो मैं तो वैसे भी तुसी देख रहे हो हुण जाण दी पोजीशन च बैठा हुण बहण दी पोजीशन च नहीं बैठा इस वास्ते हजरात शेर में अर्ज करना करबला वालियां दी शान दे करबल नूं जांदियां ते जमाने ने वेख्या मुड़के ना घर नूं आई सवारी हुसैन दी लेकिन यह है कयामत तक इब्ने अली दा नां जिंदा रहेगा हजरात ग्रामी कदर शेर अर्ज करना पर तवज्जो विच जाना जरा ज़ौक नाल सुभान अल्लाह बोल लेकिन पक्की गल है मैं दो शेर तुहानूं अर्ज करना जे पहले ते दाद ना आई ते फिर फकीर उंज वी जिहड़ा ना पसीनो पसीन बैठा के कलमे देवार सानू कलमे देवार सानू साडा सलाम गोवे जन्नत दे मालकानू साडा सलाम होवे कलमे दे वार सानू कलमे दे वार सानू साडा सलाम गोवे जन्नत दे मालकानू साडा सलाम होवे कलमे दे वार सानू और होया ने जेड़ियां भी करबल दी रेत उते होया ने जेड़ियां भी करबल दी रेत उते ओ ना तिलावतानू साडा सलाम होवे कलमे दे वार सानू कलमे दे वार सानू और भुलिया नहीं जिनानू सजदा हुसैन वाला भुलिया नहीं जिनानू सजदा हुसैन वाला ओ ना नमाजियानू साडा सलाम होवे कलमे दे वार सानू कलमे दे वार सानू और आले नबी दी अजमत फारूकी
मेरे दिल दा हर तार ए हो कहना। नाराज रहो, पहले शेर का वजन नहीं सी कि आले नबी दी अजमत बच्चियां नू जो सिखावे, इस ते कोई वजन नहीं बनता पे, तुलना नहीं सी इन्हें। इस वास्ते आखिरी शेर अर्ज करना कि फारूकी मेरे दिल दा हर तार ए हो कहंदा, करबल दे सैयदानू साडा सलाम होवे, कलमे दे वारसानू कलमे दे वारसानू साडा सलाम होवे, जन्नत दे मालकानू साडा सलाम होवे, कलमे दे वारसानू कलमे दे वारसानू। अल्लाह ताला इस पाक महफिल दा सदका महर दोस्त मोहम्मद सफरा साहब ने जन्नतुल फिरदौस के अंदर मकाम आला नसीब फरमाए। आल सुन्नत व जमात मंजुमन गुलामान निस्बत रसूली कोटरामों दे अल्लाह ताला जुमला अराकीन नू ढेर दौलत और जजामा अता फरमाए। लहू वगदा रहा अखियां चों असीं पोछते पोछते गुजर गए, ते किवें गुजारीए जिंदगी नू इह सोचदे सोचदे गुजर गए। हुणे ही उठ पै जे, लेकिन वाखर दावा ना।